अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैला हुआ है, उसी तरह कुछ टिप्स एंड टोटके हैं जो सुन्नत भी है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो हमें फ़ॉलो करनी चाहिए। कवल ने एक चीज़ बनाई है, मैंने कहा आप लोगों से शेयर करूँ। कवल अब कंटिन्यू करो। सबसे पहले ये दिखा देती हूँ, ये चीज़ बनाई है, ये पिसी हुई कलौंजी है इसमें और शहद के साथ हमने इसको मिक्स कर लिया है। ठीक और है। एक एयर टाइट को या जो भी आप लोगों के पास जार हो इस तरह लेके हमने रख लिया है। सुबह दोपहर शाम या दिन में 2 दफ़ा आप दुरूद शरीफ पढ़ के इसको थोड़ा सा यानी लेकर चाट लें, या टीस्पून हाफ से भी कम टीस्पून लेके खा लें। ये तो सबको पता है कलौंजी के फ़ायदे और शहद के फ़ायदे। कलौंजी में मौत के सिवा यानी हर चीज़ की शिफा है, सही है ना। कलौंजी ठीक है, ये कलौंजी है जो हम अपने खाने में भी इस्तेमाल करते हैं, चाय में भी होती है। ये कलौंजी कलौंजी को हमने ये मैं दिखा देती हूँ, देखिए, ठीक है। ये कलौंजी हमने लेके इसको मैंने लाउडली बिल्कुल बारीक पीस लिया है। मैं भी ज़रा हाथों में इस तरह दिखा रही हूँ कि हाथ हालांकि मेरे वॉश हैं। इसको बिल्कुल इस तरह बारीक पीस लिया है। ठीक है। इसको मैं उसके बाद इसको पीसने के बाद मैंने इस जार में कलौंजी पिसी हुई डाली और शहद मिला लिया। कोई मैंने क्वांटिटी नहीं ली, बस आप देख लें कि इस तरह की शक्ल आ जाए, या थोड़ा गाढ़ा खाना चाहें और इसमें बस। अब इसके फ़वाइद बता दो। सबसे पहले तो इसका फ़वाइद ये है कि आजकल जो वायरल फैला हुआ है, यानी कोरोना वायरस भी फैला हुआ है, इसके अलावा जो भी वायरल इन्फेक्शन है, कोल्ड है, फ्लू है, कफ है, तो उसमें ही बहुत फ़ायदेमंद है। ठीक है ना। इसके काफ़ी सुनने में रिव्यू मुझे भी मिल रहे हैं, मैं भी सर्चिंग कर रही हूँ, तो मुझे भी बहुत सारे इसके फ़ायदे मिल रहे हैं कि इसको खाने से, इसको सुबह दोपहर शाम दुरूद शरीफ पढ़ के इसको चाटने से बहुत फ़ायदे हैं। क्योंकि ये सुन्नत है, सुन्नत फॉलो आजकल सबको पता है कि अभी जो सिचुएशन इस वक्त पूरे मुल्क की चल रही है, तो सब ही फॉलो कर रहे हैं सुन्नत को, ठीक है ना। तो ये भी सुन्नत में ही है, तो इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। शहद के भी बहुत फ़ायदे हैं और कलौंजी के भी बहुत फ़ायदे हैं। इसके अलावा आजकल जो कोरोना वायरस है वो तो फैला हुआ है, इसके अलावा बच्चों को जो है फ्लू और कफ भी बहुत ज़्यादा फीवर, जिसकी वजह से हम पेरेंट्स जो है ना थोड़ा खौफज़दा हो गए हैं कि कहीं अल्लाह ना करे ये कोरोना वायरस के सिम्टम तो नहीं है। तो चूँकि अगर बच्चों को फ्लू और कफ है तो हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों की एहतियात खुद से करना शुरू कर दें ताकि वो बढ़ ना जाएं। और छोटे बच्चों को तो वैसे ही चेस्ट इंजेक्शन वगैरह जो मौसम की तब्दीली से होता है, तो आप ज़रूर चटाएं बच्चों को भी। और इसके अलावा न्यूट्रिशन में भी आता है, ये थोड़ा सा जो होता है इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है उसको भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करेगा, ठीक है ना। और ये तो सुन्नत तो वैसे ही फॉलो करनी चाहिए। और शहद भी ऐसी चीज़ है जिसका कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदे हैं। और कलौंजी के भी कोई नुकसानात नहीं है, फ़ायदे हैं। और वैसे भी इसको कोई चम्मच भर के नहीं, सिर्फ फिंगर से आपने चाटना है। हाँ, बच्चों को भी बिल्कुल लिटिल थोड़ा सा चटा दें, आप लोग भी थोड़ा सा चाट लें, खा लें दुरूद शरीफ पढ़ के, सही ना। क्योंकि इससे जिस्म में ताकत मिलती है, दिमाग तेज़ होता है, बहुत सारी वायरल बीमारियां जो होती हैं वो दूर होती हैं। यानी कलौंजी के तो बेनिफिट्स वैसे ही बहुत हैं। कहते हैं रोज़ाना सुबह कलौंजी को खा भी लेना चाहिए, निहार मुँह भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए। कलौंजी और शहद का इस्तेमाल निहार मुँह भी करना चाहिए। चलिए अब मैं कराची के थोड़े बाहर से भी वो व्यूज़ दिखाती हूँ कि आजकल जो है लॉकडाउन हो गया है, तो देखते हैं कि रोड की क्या हालत है। रोड भी चेक करवाती हूँ मैं आप लोगों को। सो ये देखें, लॉकडाउन इन कराची है और बाइक्स और रिक्शा वगैरह तो वैसे ही चल रहा है, लेकिन ये जो रोड है, मेन रोड है, यहाँ इतनी ट्रैफिक होती है, इतनी ट्रैफिक के 24 आवर्स यहाँ जो है बस आपको शोर ही मिलेगा ट्रैफिक का। अभी भी हो रहा है लेकिन बहुत कम, समझिए 20% ट्रैफिक आपकी चल रही है। उसके अलावा तो फुल लॉकडाउन हुआ हुआ है कराची। मैं आई हुई हूँ अपनी अम्मी के घर और वहाँ पे मैं दिखा रही हूँ लॉकडाउन। ज़ाहिर है लोगों की कुछ भी इमरजेंसी हो सकती है जो ये लोग निकले हैं। कुछ लोग सैर और उसके लिए भी निकलते हैं, गेट टुगेदर के लिए भी निकल रहे हैं, लेकिन आजकल जो है
कुछ पता नहीं है कौन एमरजेंसी में निकल रहा है और कौन जो है, क्योंकि हम जो है पाबंदियाँ गवर्नमेंट लगा सकती है, हम अपने लिए एहतियात कर सकते हैं, लेकिन सबकी अपनी लाइफ है, अपनी कोई मसरूफियात है, हमारी सोच कहीं और जाती है। लोग जो है मे बी कोई ज़रूरत के तहत बाहर निकले हुए हों, मे बी ऐसे ही निकले हुए हों। कुछ लोग लाइट ले रहे हैं कोरोना वायरस को, कुछ लोग जो है बहुत सीरियस ले रहे हैं। बस दुआ यही है कि हमारी सोच जो भी हो, अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और कोरोना वायरस जल्द अज जल्द इस दुनिया से ख़त्म हो जाए। और भी जो नई बीमारियां कुछ सुनने में भी आ रही हैं, उनसे भी दूर, मतलब वो भी ख़त्म हो जाए और हम सबको अल्लाह अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। हमें, हमारे बच्चों को, हमारे बूढ़ों को, हमारे शौहर और सबको, रिश्तेदारों को जो दूर भी बैठे हैं आउट ऑफ कंट्री, उनको भी अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें और बस अल्लाह से दुआएं करते रहें। कराची में इस टाइम हो रहे हैं 10:38 और अज़ान हुई है करीब की मस्जिद में और दूर दूर से माशाल्लाह से अज़ानों की आवाज़ें आ रही हैं। खैर ये अज़ान का मकसद यही होगा कि आफ़तें टलें, और वाकई में ये कोरोना वायरस बहुत बड़ी आफ़त है और एक नई बीमारी आ रही है, उसकी भी कह रहे हैं बड़ी मुश्किल हो जाएगी, तो अल्लाह रहम करे। और ये है कि भावलपुर और अलग अलग जगहों पे पूरे पाकिस्तान में मस्जिदों में अज़ान दी जा रही है इस टाइम। अच्छा, मैं अंदर आई हूँ। अब कवल जो है थोड़े कलौंजी के फ़वाइद बताने जा रही है, तो मैंने कहा उसकी भी सबसे पहले तो कलौंजी में मौत के सिवा हर चीज़ के लिए शिफा है। कलौंजी का तेल जोश देकर नीम गर्म सर पर लगाने से नज़ला, ज़ुकाम, सर दर्द में काफ़ी आराम आ जाता है। कलौंजी खाने से बदन की खुश्की दूर हो जाती है। कलौंजी का तेल बदन पर लगाने से तिल ख़त्म हो जाते हैं। अच्छा। कलौंजी से कलौंजी का पानी, मैंने कलौंजी को पानी में लेकर उसके जब हम गरारे करेंगे, उससे हमारे दर्द का, दांतों का जो दर्द होगा वो ख़त्म हो जाता है, दूर हो जाता है। कलौंजी को सिरके में मिलाकर खाने से बलगमी जो वरम होता है उसमें काफ़ी फ़र्क आ जाता है। कलौंजी की धुनी घर में देने से मच्छर, खटमल वगैरह मर जाते हैं। इसके अलावा कलौंजी की एक चुटकी यानी 8-10 कतरे, यानी कलौंजी की एक चुटकी लें, 8-10 कतरे शहद में, खालिस शहद में मिलाकर शहादत की उंगली से हर रोज़ सुबह के वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ दुरूद शरीफ के साथ पढ़कर चाटने से बेशुमार बीमारियां दूर हो जाती हैं। यानी अब इसकी तो यही बेनिफिट हो गया कि बेशुमार बीमारियां दूर हो जाती हैं। और आप लोगों ने खाने का तरीका भी देख लिया। तो इस तरह कलौंजी के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप लोग इसको ज़रूर इस्तेमाल करें और फिर हमें बताएँ कि आप लोगों का कैसा रिजल्ट हुआ। मैक्सिमम इसको 15 डेज़ रेगुलर इस्तेमाल करना है, सुबह, दोपहर, शाम या सुबह शाम, ठीक है। इंशाल्लाह ताला हम भी कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह इसके बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे और आप लोग रिव्यू में बताइएगा। चले, मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ। ट्राई कीजिएगा और मुझे भी रिव्यू दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा हम सबको। अल्लाह हाफ़िज़। खा के देखो, बताओ कैसे, जायका बताओ कैसे। जी